वेल ये एक्चुअली मैं पहली बार जज हूँ, तो पहले मैं बहुत नर्वस थी, लेकिन अभी 4 सीजन्स हो गया तो आई एम अ लॉट मोर कंफर्टेबल. एक्चुअली बहुत मज़ा भी आया इस शो पे, एंड यू नो आई एम बिकमिंग वेरी फ्रेंडली विद द कंटेस्टेंट्स, सो इट्स यू नो बिकमिंग वेरी डिफिकल्ट नाउ टू जज देम बिकॉज यू बिकम वेरी अटैच देम. सो या हेलो थैंक गॉड यू हियर, आई वाज फीलिंग वेरी लोनली raising you. I thought I'll call you, but then I said you're going to see her. Yeah, I'm going to see you. Hello, hello everybody. I don't know why they called me so early. Why? 31st August. Oh, so three more shows. I'm going to carry me on to do one dance performance. Guys, come. Prerna, start. Hello, hello everybody. Hello. Hello. Jhalak judges on the floor. Start. तो कुछ tips दिए कुछ? या please पूछेंगे. अरे, I want to tell you कि मैंने पहला episode देखा और I wanted to call Jacqueline, लेकिन रात के कुछ 11 बज गए थे. She was so good on the show. Thank you. I was very surprised क्योंकि मैं जानती हूँ उनको हिंदी की भी प्रॉब्लम होती है, बट शी वॉज वेरी गुड एंड वेरी नेचुरल एंड एक स्पॉन्टेनिटी और एक यूथफुलनेस डाला है शो में, क्योंकि अब कारण बूढ़े हो गए हैं तो अभी एक जवान जज की जरूरत थी, तो अब जैकलिन और मैं आ रहे. लेकिन फिर भी टिप्स दे दीजिए प्लीज. देयर नो टिप्स बेबी, वो फैब. काफी ग्लैमर भी ऐड हो चुका है. बहुत ज्यादा. डोंट सिट नेक्स्ट टू मी इन द शो. नो, आई एम सिटिंग राइट नेक्स्ट टू यू. पुटिंग यू इन द मिडिल. Oh, actually, Karan in the middle. Yeah, put Karan in the middle. Jackie, will we see you more on TV now? Well, I mean, this is the first time I've actually tried out, you know, TV and, you know, with judging on Jhalak and stuff. And it's a fantastic experience. Yeah, like, and she looked like she's having fun. Oh, God, yeah. But I was actually very nervous on that first show. I was, like, dying. But now we've done a few more seasons and it becomes such a journey. It becomes such a journey for everyone, like with the contestants, with the other judges, with Hindi, people. Hindi mein, Hindi. Haan, toh, bahut maza aaya. Judging ka sabse difficult part kya hai aapke liye? Judging sabse difficult part actually, I think she can't be, she's too nice to everybody. Yeah. So, scores dena hai actually bahut प्रेशर है, क्योंकि सब एक्चुअली कंटेस्टेंट्स टाइम के बाद दोस्त बन गए, तो इट बिकम्स अ लिटिल बिट डिफिकल्ट देन टू गिव देम. आई नो शी वाज बीइंग वेरी स्वीट टू एवरीबॉडी एंड सम नाउ आई एम फाइंडिंग इट सो डिफिकल्ट. एक्स्ट्रा नाइंस एंड एट्स वर गिवन. आई वाज लाइक नो, नाउ आई एम लाइक ओ गॉड, नाउ व्हाट डू आई डू. बट इट इज डिफिकल्ट. जैकलिन, यू आर गोइंग टू बी अ जज इन अ डांसिंग शो फर्स्ट टाइम, एंड हु इज योर डांसिंग बॉडी विद अ कोरियोग्राफर? Of course, the first item song I did. Exactly. Which and how nervous? Yeah. I was very nervous. I was very nervous, but Farah was like supportive and very cool. You've become a superb dancer. It's about time. Yeah. And it was always a dream to work with her. Actually, I was very nervous when they called me for that for Danno, the item song for Houseful. But it was fun. Now many more songs to come. Besides Farah, any other actor you like as a dancer, dancing? Right now, I think Tiger. I think Tiger is a fantastic dancer. Tiger and Varun both, I think they're phenomenal dancers. And but I think you should once dance with Ritik. Yes. I think they look very good together. Legendary. We'd love to. So maybe that can happen if they go into that promotion. I hope so. They are right now promoting a couple show. So they not be here. How can they not? A question to all of you about dancing. Is Hollywood the only benchmark for Bollywood stars now? What does that mean, Baba? But the people are ready to compromise with anything that they get in Hollywood. Not no. Why? I don't think so. Compromise with anything? As in? A glimpse out of a room, exactly. Only a glimpse, they are ready to just perform and they are just out. Nee, who is performing just a glimpse? No, but now if you see all of our actors. There are a lot of actors who have refused Hollywood movies. And what I know for a fact that Shah Rukh ne bahut sare role, kyunki wo role unke liye itna bada.
मिला नहीं था सो आई डोंट थिंक दे आर कॉम्प्रोमाइजिंग ऑन एनीथिंग आई मीन इट सीम्स लाइक अ ग्रेट अपॉर्चुनिटी बिकॉज ऑफ हॉलीवुड्स रीच इट हैज अ ह्यूज रीच ग्लोबली सो इट सीम्स लाइक अ ग्रेट अपॉर्चुनिटी फॉर एनीवन टू टेक ऑन आई मीन नॉट जस्ट बॉलीवुड एनीवन आई थिंक फ्रॉम द चाइनीज फिल्म इंडस्ट्री बट एट द सेम टाइम ऑफ कोर्स आई थिंक इट जस्ट कम्स डाउन टू the fact that people over there now are taking us extremely seriously and they're seeing our fan following and mass following as well and so the roles that we are getting also as actors here seem to be getting I mean really big and very very I mean like meaningful over there but are we liking for ideas so that they're taking it from Bollywood what baba no are we liking for ideas for the camera ha sorry camera mein bolti hu tu udhar aana beech mein नहीं आई थिंक आजकल जो हमारी फिल्में बन रही हैं वो बिल्कुल ओरिजिनल है एंड दे आर वेरी इंडिया बेस्ड मूवीज़ सो आई डोंट थिंक वो पहले शायद 80s 90s में होते थे जब कॉपीराइट नहीं आया था लॉ अभी कॉपीराइट लॉ आ गया है तो आई थिंक पीपल आर बीइंग फोर्स टू बी ओरिजिनल और टू एक्चुअली बाय द राइट्स एंड मेक सो आजकल तो मैं जो फिल्म देखती हूँ वो बहुत ही ओरिजिनली इंडिया सेंट्रिक फिल्में बन रही हैं आई थिंक द देसी लाइक सेंट्रिक एंड कंटेंट एंड स्टफ इज वर्किंग अ लॉट बेटर टू सम डिग्री एज वेल एंड एंड दे आर डूइंग अ लॉट बेटर एज वेल सो आई थिंक दैट्स बिकम द ट्रेंड नाउ अ लास्ट क्वेश्चन व्हाई आर वी सो ऑब्सेस्ड विद ऑस्कर्स एट द एंड यार हू इज पिकिंग ऑन अस तो हम लोग को क्यों पूछ रहा है आई टेल यू व्हाई बिकॉज़ It's for any film person that is a ultimate award that you can get. So अगर आपको सबसे best बनना है जैसे कोई भी sports person को पूछेंगे तो वो बोलेगा मुझे Olympic के लिए medal जीतना है तो आप ये नहीं बोल सकते भाई you obsessed with Olympics आप Rotary Cup में खेलो ना please तो that is the ultimate award for any film person for any person who's making a film or acting in a film and they celebrate film internationally as well it is the ultimate award so I guess everybody would want that yes how did you celebrate how did I celebrate well actually me and my mom went to Maldives for a small break okay. but sirf 2 din ke liye it wasn't enough it was actually quite depressing only 2 days that too with your mom I haven't seen the show. I was she's traveling. Gonna see it. She's gonna see it. I will. I see all movies, so I will yes. be seeing. But मतलब आपने इतने सारे shows हाँ वो तो है जब भी आपको लगे अच्छा है कि कुछ जगह पे engagement हो रही है हाँ आप personally phone करते हैं ना हाँ मैं बहुत करती हूँ phone करती हूँ चैनल को भी करती हूँ कभी कभी बट दैट्स बिकॉज आई एम टोटली अ रियलिटी शो जंकी मैं हर शो देखती हूँ मैं बिग बॉस भी कभी देखती हूँ तो मैं सलमान को भी फ़ोन करती हूँ तो उन्होंने ऐसा क्यों बोला उसको ऐसा बोलना चाहिए आई कॉल द चैनल आई से दिस एडिटिंग वॉज बैड सो आई गेट वेरी इन्वॉल्व इन इट इफ आई नो द पर्सन पर्सनली येस आई डू कॉल and offer my wishes tippnis for free but you were going to call me na huh? I was going to call her but I knew I'm meeting her today and I knew that she was going to be like no I was going to call her I have to say that she really did a fab job but also with my scoring the scoring I know yaar actually actress is na dara un log ka dil aise hota hai it's very difficult aapke friend ya friend star inko judge karna chahiye tha mere karan ऑलरेडी बन गए हैं जज एंड ही इज वेरी गुड एट रियलिटी शोज ही इज एनीथिंग बट रियल ऑन द शो बट ही इज द फैब जॉब ही इज एक्चुअली द मोस्ट एंटरटेनिंग पार्ट ऑफ एनी शो दैट ही इज ऑन एंड ही इज वेरी राइट तो आई थिंक करण एंड आई डोंट नो अबाउट एनीवन एल्स आई थिंक शाहरुख विल बी यूजलेस ही बी गिविंग 10 मार्क्स टू एवरीबॉडी सो Salman as a dance judge. As a dance judge, I think he'll be spot on. I think he'll be very good. He'll be very honest. Because he is very honest. He will and he's very that way also. And he'll helpful. Think that everybody is dancing better than him, so he'll be giving 10 points to everybody. When you're talking about Salman, so recently Salman has been acquitted of all the charges. So now, guys, no question on any other thing. Only Jhalak. No questions. No, thank you. Guys, talking about the contestants, public voting. I don't think he's there. No, I think Ulta public audience भी तो public ही है ना यार. हाँ. क्या क्या? तो audience भी public है. In fact, I think थोड़ा और judgement fair हो जाता है क्योंकि public voting में बहुत time मैंने बहुत सारे shows judge किए हैं और हमेशा होता है कि आप अगर कोई state से है या कोई branch से है तो पूरा पूरा state
आपके लिए वोट करता है, दैट बिकम वेरी अनफेयर टू somebody who may not have that kind of public support. So I think this is fair because judges are doing 50%, which is actually the way to go. Yes. Thank you guys. मैं कोई भी कंटेस्टेंट को पर्सनली नहीं जानती. जैकली आपने कोई सबसे ज्यादा अच्छा लगा वो और सबसे फेवरेट कंटेस्टेंट एक्चुअली एक जो लाइक दैट क्यूट बॉय नो शांतनु आई कुड सी इट शांतनु इज सो क्यूट मेरे से कभी नहीं मिस जजमेंट होता है. मैं स्पॉट ऑन जजमेंट देती हूँ. हाँ जी ये दोस्ती हम नहीं छोड़ेंगे तोड़ेंगे. हैप्पी फ्रेंडशिप डे. मेक फ्रेंड्स नॉट एनिमी. यस मेक लव गाइस थोड़ा विजुअल्स दे दीजिए. प्रेरणा स्टॉप इट नाउ. मेरा कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं हुआ अभी तक. अरे स्टेज पे आके वी फॉरगेट एवरीथिंग वी जस्ट हैव फन. टुमॉरो इज योर बर्थडे हैप्पी बर्थडे इन एडवांस. थैंक यू सो मच यार. थैंक्स अ लॉट. आई गोना सेलिब्रेट और गोना जस्ट नहीं नहीं वी विल डेफिनेटली सेलिब्रेट. आप सब आए हो तो आपके साथ सेलिब्रेट करेंगे यार. ऐसे कैसे हो सकता ना करें सेलिब्रेट. अच्छा झलक ये सीजन कितना अलग होने वाला है, कितना धमाकेदार होने वाला है, जजेस क्या कहना चाहेंगे? देखिए झलक का क्या है कि हमेशा बहुत सारी एक्सपेक्टेशंस होती है झलक से, बट यूनिवर्सली सबको ये अच्छा लगता है कि टेलीविजन और फिल्म की दुनिया के जाने माने जो सितारे होते हैं वो आ जाते हैं एंड दे बिकम कंटेस्टेंट्स. दे पार्ट ऑफ अ गेम और प्रेशर उन पे होता है और हमें वी जस्ट हैव टू लाइव बैक एंड एंजॉय इट. मनीष का सबसे ज़्यादा काम होता है क्योंकि ही हैज़ टू इंटरेक्ट विद ऑल ऑफ देम. तो नया क्या होगा, हम नए हैं, वी कम विद न्यू एनर्जी, न्यू विगर, न्यू एंथुसियाज्म के साथ आए हैं. हमारे कंटेस्टेंट्स इस बार मैं कहना चाहूँगा कि द लास्ट फोर और फाइव ईयर्स आई फाइंड दिस
इस बैच ऑफ कंटेस्टेंट्स सबसे अच्छे हैं, वेरी स्ट्रॉन्ग डांसर्स हैं, बहुत ही होनहार डांसर्स हैं, मेहनती हैं, एंड दे आर ऑल रियली रेडी टू चेंज देयर ग्राफ एज एज क्रिएटिव एनर्जीज। यार ये मैं क्लैरिफाई कर रहा हूँ, आई थिंक ये जिसने भी लिखा है अटल रबिश है। आई थिंक हम लोग सारे एक फैमिली एंड आई थिंक वी हैव अ ग्रेट टाइम ऑन दिस एंड। आई थिंक गणेश इज द मोस्ट अमेजिंग पॉजिटिव एनर्जी, और मैंने पता नहीं आज मैंने ये पढ़ा कहीं ऑनलाइन भी ये तो होता है ना, जो बिल्कुल कोई जिसने बना दिया है कहानी घर पे बैठ के, कोई कुछ वो कुछ और कर नहीं रहा था, ये बना दिया कि गणेश इज गिविंग हेडेक ऐसे लग रहा है। और गणेश इज द बेस्ट गाय, आई मीन ही सच एन अमेजिंग एनर्जी ऑन सेट। इनका एक हैप्पी डांस है, I want to tell you, जब भी वो happy dance आ जाता है, हम सबका दिल खुश हो। और हम वो गाने की वेट कर रहे हैं, वो गाना जल्दी आए, happy dance वाला, वो गाना you have to listen to। ये twist है, ये साल एक twist है, और वो ये twist का एक part है। और कलर्स चैनल बहुत बड़ा चैनल है, बहुत बड़ा शो है झलक दिखला जाए, तो जब वो ऐसे कुछ ट्विस्ट करना चाहते तो वी हैव टू ट्रस्ट देम, वी हैव टू गो विद देम। अब वो बेचारे वो लिटिल बर्डी बेचारे कहाँ छुपे हुए, उनको ला मैं जादू की झप्पी देता क्योंकि हम मैं तो यहाँ हूँ और बहुत टाइम तक यहाँ हूँ। नहीं ऐसा है कि हम वो ट्विस्ट है, अगर मैं देखिए रिप्लेस वर्ड ही यूज करना गलत है, कोई रिप्लेस नहीं हुआ यहाँ पे। गणेश यू विल सी एट द एंड ऑफ द शो, गणेश विल बी ए पार्ट ऑफ द जर्नी, पारा इज एक्चुअली द ट्विस्ट परहैप्स। Yeah. जैसे वो ट्विस्ट है जो आ गई है जस्ट टू कॉज, जैसे होता है ना यू कम एंड कॉज सम काइंड ऑफ फ्रेश एनर्जी। वी आर वेरी हैप्पी टू हैव फारा ऑन दिस सेट, बहुत खुश हैं कि फारा एक नई एनर्जी के साथ आ जाएगी। लेकिन हमारा परिवार ऐसा ही है, जुड़ा हुआ है, एक है, हमेशा रहेगा, और उस परिवार का एक नया सदस्य आ रहा है। और एक खास ट्विस्ट ये है कि जैसे हमारे टेक्निकल जजमेंट होते हैं तो क्या होता है, कंटेस्टेंट्स लोग सब यूज टू हो जाते हैं कि भाई ये आदमी जो है ये ऐसे जज करता है तो ऐसी तैयारी करो, ऐसी कोरियोग्राफी करो। सडनली जब ट्विस्ट आ जाएगा तो दे विल गेट थ्रोन ऑफ, एंड देन व्हेन आई कम बैक अगेन दे विल गेट थ्रोन ऑफ अगेन। सो ये बहुत अच्छा ट्विस्ट है। I think that Manish and I will say that we yeah. miss Madhuri tremendously. Absolutely. I love Madhuri. I mean, जब भी मैं माधुरी के साथ बैठता तो मुझे बहुत याद आता, 7 बजे के बाद मनीष आपको कहेगा मेरी बैंड बज जाती थी क्योंकि मुझे कुछ हो जाता है, इनको कुछ हो जाता है, मुझे मेरे अंदर माता आ जाती है और मैं कुछ पुराने गाने लगते हैं। और माधुरी used to know the words of all the songs, जैसे मैं जानता हूँ पुराने गाने के सारे जो लिरिक्स हैं मैं जानता हूँ, तो माधुरी मेरे साथ गाया करती थी। माधुरी का एक डब्बा हुआ करता था जो एक ड्राई फ्रूट का डब्बा, जिस आधा मैं मनी खा लेता था आधा आपका जॉब ले लिया है उसमें, तो एज आई सेड कि हमने सोचा कि कोई नई एनर्जी ले आए फॉर द लॉन्च ऑफ अ ट्रेलर, कि नॉर्मली क्या होता है इवेंट रखते हैं, तो ये हमने सोचा कि पहली बार हम एक फिल्म राउंड टेबल करेंगे। बहुत सारे प्रोड्यूसर्स भी है, फरहान, रितेश, मैं, नित्या, डेब्यू डायरेक्टर से डॉक्टर टीना, हाँ, तो बहुत सारे लोग भी थे, तो राउंड टेबल बनता था इसलिए। और ऑलरेडी काला चश्मा ने बहुत सारे एनर्जी क्रिएट कर दी है, तो हमने सोचा कि लेट्स डू समथिंग न्यू अगेन। हमने ऑलरेडी एक पहला नया पैंतरा यूज किया था टू स्टार्ट विद अ सॉन्ग, तो आई होप इट ऑल गोज वेल। करण आप कितना टीवी फॉलो करते हो, ये जो बैच है इनके सीरियल देखे हैं कभी? मैं सब देखता हूँ, मैं सबके नाम जानता हूँ, क्या किया है उन्होंने, कौन से सीरियल होते हैं, सब सारे सीरियल्स। मेरी माँ की वजह से मैं सारा टीवी देखता हूँ, जब भी मैं उनके साथ वक्त बिताता हूँ, शाम का वक्त नॉर्मली होता है, रात का वक्त होता है, और वो रिकॉर्ड भी करती हैं, तो मैं 1 या 2 बजे भी घर आ जाऊँ तो कोई रिकॉर्डिंग चल रहा है, कि मैं जानता हूँ कि शक्ति कौन है, मैं जानता हूँ कि स्वरा किसने निभाया है, मैं जानता हूँ सब सारे नाम मेरे सामने आ गए, ऐसे रो ये इस सीरियल में है, वो उस सीरियल में, मैं सब कुछ जानता हूँ। अच्छा, तो फेवरेट कंटेस्टेंट अभी तो है, शुरुआती है, एक नाम लेना चाहिए। सब में इतना पावर है, इतना कंटेंट है कि बहुत डिफिकल्ट है, क्योंकि सब लोग कुछ ना कुछ नया कर रहे हैं, सब लोग कुछ ना कुछ अलग कर रहे हैं, और एक जर्नी है, सो एवरी डे इज गेटिंग बेटर एंड बेटर। और आई थिंक नया एलिमेंट ये आ गया है कि फोर्थ जज जो है वो है ऑडियंस, जो है स्टूडियो ऑडियंस। तो क्या हो रहा है कि जो हम पसंद नहीं कर रहे फॉर सम रीज़न, वही ऑटोमेटिकली इस शो का हिस्सा नहीं रहेंगे। नॉर्मली हम क्या, जनता के वोट्स पे हम डिपेंड करते थे, समटाइम्स यू नो जनता भावुक हो जाती है, इमोशनल हो जाती है, और अपनी जजमेंट इज़ नॉट बेस्ड इंटायरली ऑन डांस। इस साल क्या हो रहा है कि हु इज़ वर्दी विल रिमेन, हु इज़ नॉट विल गो। ऐसा भी होता है जो
नहीं यार ऐसा तो आज तक कभी भी नहीं हुआ। आई थिंक जितनी मस्ती मैं करण सर के साथ करता हूँ मैंने किसी के साथ नहीं किया। एंड हैट्स ऑफ, ये सारे जोक्स जो हैं बड़े स्पोर्टिंगली लेते हैं। एंड आई थिंक आज तक ऐसी कोई सिचुएशन नहीं हुई। वी हैव फन बिकॉज आई थिंक अगर हम मस्ती करते हैं वी नीड टू हैव अ गुड सेंस ऑफ ह्यूमर। एंड आई थिंक एटलीस्ट फॉर दिस सेट आई कैन अश्योर यू एवरीबडी हियर हैज अ गुड सेंस ऑफ ह्यूमर एंड वी जस्ट हैव फन। डायरेक्ट टीवी सीरियल आई हैव नो प्रॉब्लम, आई वुड लव टू। इनफैक्ट मैं बहुत सोच रहा हूँ कि शायद मैं डिजिटल माध्यम में कुछ करूँ एंड आई फील उस माध्यम का असर तब पड़ेगा जब कुछ बड़ा उस पर बने। तो मैं बहुत चाहता हूँ कि डिजिटल माध्यम में कुछ डायरेक्ट करूँ एंड मे बी एक साल या दो साल के बाद ऐसा कुछ करूँगा। आई हैव नो प्रॉब्लम। आई थिंक टेलीविजन इज़ अ वेरी पावरफुल मीडियम, इसलिए मैं टेलीविजन का हिस्सा हूँ, हमेशा रहा हूँ। मैं जो रीच इंडियन टेलीविजन और जनरली टेलीविजन की होती है दैट इज़ जस्ट ट्रिमेंडस। घर घर पे जाती है और हर परिवार का हिस्सा बन जाती है। आई लव टू बी पार्ट ऑफ दैट मूवमेंट। व्हाई माई ऑब्सेशन? See, Jhalak is the biggest dance reality show because everything is big here. We have Karan who is big here, we have Manish who is big here, we have contestants who is big here, the set is big, the stage is big, and this is the only show where you get to see artists and actors and celebrities compete. So, it just keeps getting better every year. Okay, Karan sir, aapki film mein hum Manish ji ko kab dekh payenge? वही बात कर रहे थे कि मनीष देखो बहुत टैलेंटेड है तो सारा हिंदुस्तान जानता है, बहुत ही एमियेबल एफेबल पर्सनालिटी है और मैंने जब फिल्में भी देखी हैं इसकी तो बहुत ही होनार एक्टर भी है, बहुत ही क्या कहते हैं बहुत फाइन मंझा हुआ आर्टिस्ट है, तो गुड लुकिंग हॉट आ गई है। तो मनीष और जैकलीन की जोड़ी बनती है और हमेशा मेरा एक प्लान रहेगा कि आई थिंक आई विल डू समथिंग विद मनीष। लवली, अब ये रिकॉर्ड है। अरे सेक्सी थी अब हमारी नई सेक्स अपील आ गई। सेक्स अपील आ चुकी है। स्लाइडली ओल्ड लुक एट टीम गोइंग ऑन। डोंट इवन आस्क। मैं मेरी रिहर्सल अभी शुरू होने जा रही है। ठीक है, मोमबत्तियां पिघल जाएंगी केक के ऊपर। केक के लिए आई हूं। चलो चलो, ये आप सबके लिए है। बस करो यार, क्या कर रहे हो?